इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि ये 360 डिग्री नेक रोटेटेबल स्टीमर आप कैसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बॉक्स के अंदर आपको ये बॉक्स रिसीव होगा, हम इसे ओपन करेंगे। इसके अंदर एक नेक यूनिट है, एक मेन यूनिट है और एक डिटेल्ड यूजर मैनुअल है। हम इसे ओपन करेंगे। इस नेक को हमें आगे प्लेस करना है। इस तरीके से आप देख सकते हैं ये नेक 180 डिग्री रोटेट करती है और 360 डिग्री इसका हेड रोटेट करते हैं। आप स्टीम इसको किसी भी एंगल पे आप इसकी स्टीम ले सकते हैं। अपसाइड डाउन, इसमें मैक्सिमम साइड आप लेवल कैपेसिटी के लिए एक स्टिकर लगा मिलेगा आपको। प्लीज मैक्सिमम लेवल कैपेसिटी के ऊपर पानी ना डालिए ताकि आपकी यूनिट लॉन्ग टर्म तक काम करे। इसको पुल करके बाहर निकालना है। इसके अंदर एक डिफ्यूजर बॉक्स है, जिसका इस्तेमाल हम आपको इस वीडियो में बाद में बताएंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर वाटर डालेंगे, जो कि इसके मैक्सिमम लेवल से ऊपर ना जाए, और इसको वापस पुश करके बंद कर देंगे। अब हम इसे प्लग इन करेंगे अपने पावर यूनिट के अंदर, और यहाँ पे एक ग्रीन लाइट जलेगी टू स्विच ऑन एंड ऑफ करने के लिए। इसको हम पुश करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगी। इसमें भी ऑटो कट है, जो कि पानी खत्म होने के बाद अपने आप ऑफ हो जाएगा। अब हमें कुछ मिनट वेट करना पड़ेगा फॉर द स्टीम टू बिल्ड अप। A few moments later. कुछ समय के बाद आप देख सकते हैं स्टीम बिल्डअप जब स्टार्ट हो चुका है, तो आप इसकी स्टीम एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत हाइड्रेटिंग, कोल्ड, कफ, साइनसेस सभी के लिए बहुत अच्छा है। फेस क्लीनिंग के लिए, पोर्स के लिए बहुत अच्छा है, और आप इसको किसी भी एंगल पे एंजॉय कर सकते हैं। आप देख सकते हैं हम इसका एंगल घुमा के दूसरी साइड भी कर सकते हैं, और इसका हेड को हम 360 डिग्री रोटेट करके स्टीम को कहीं पे भी ले जा सकते हैं, इस तरीके से। छोटे बच्चों के लिए, किड्स के लिए इससे स्टीम देना बहुत आसान हो जाता है। इसके अंदर एक एडिशनल फीचर है जिसके बारे में हमने आपको शुरू में बताया था, डिफ्यूजर बॉक्स। इसके साथ ही डिफ्यूजर बॉक्स है, इसको हम पुल करके बाहर निकाल सकते हैं। इस डिफ्यूजर बॉक्स को हम एसेंस के लिए यूज कर सकते हैं। इसमें हम हर्बल लीव्स डाल सकते हैं। मैं तुलसी लीव्स का इस्तेमाल कर रही हूँ। हम ब्रेक करके उनको डाल सकते हैं और इसको वापस प्लेस करेंगे, और इसमें प्लेस करेंगे तो हम तुलसी लीव्स की स्टीम एंजॉय कर सकते हैं। यूकेलिप्टस ऑयल, एसेंस ऑयल, सबका इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक कॉटन के अंदर एसेंस डालना है। बाम का इस्तेमाल कर सकते हैं। एसेंस डाल के इस तरीके से आप इस कॉटन बॉल को इस डिफ्यूजर बॉक्स के अंदर डाल सकते हैं। आप जिस भी एसेंस का इस्तेमाल करेंगे उसकी स्टीम आप एंजॉय कर सकते हैं, विच इज़ वेरी गुड फॉर योर हेल्थ एंड स्किन। फिर भी अगर आपको कोई कंप्लेंट रहती है तो बॉक्स के ऊपर हमारा MRP लेबल दिया गया है, जिसपे हमारा कस्टमर सपोर्ट नंबर है। आप हमें कॉल कर सकते हैं। आपकी कोई भी प्रॉब्लम होगी, कोई भी क्वेरी होगी, तो हम उसको सोल्यूशन आपको निकाल के देंगे।